हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिकल चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज मैं आपको जो हमारा सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन होती है उसका गियर बॉक्स की रिपेयरिंग के बारे में बताने वाला हूँ कि उसमें जब भी कोई गियर बॉक्स होता है वो जो ख़राब हो जाता है या बहुत ज़्यादा घर आवाज़ होता है उसको कैसे रिपेयर किया जाता है। इसकी आवाज़ में मैं लगाते हैं, बल्कि मैं आपको यही गियर बॉक्स जो है रिपेयरिंग करने वाला के बताता हूँ। तो लास्ट तक बने रहिए, वीडियो को पूरा वॉच कीजिए जो आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह की सिचुएशन जो है कई बार हमारे सामने बढ़ती है। मैंने मशीन को जो चालू किया है एक तरफ से ही चलता है, जो दूसरे पे चलता है। ये दोस्तों जब दूसरी तरफ चलता है, जब ये जो है गियर बॉक्स हमारा जो है आवाज़ करता है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से जो है इस तरह से जो है गियर बॉक्स जो है आवाज़ करता है। तो वैसे बेसिकली जो है ये आवाज़ जो है कीड़े कट जाने के कारण आती है। अब ये दोस्तों हम गियर बॉक्स को जो है बाहर निकालते हैं, उसके बाद उसकी रिपेयरिंग करते हैं। ठीक है दोस्तों। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमने जो है इसके जो गियर बॉक्स खोल लिया है। अब आपको जो सारे बोल्ट जो खोलने हैं, मैंने पहले से ही खोल दिए हैं। एक बोल्ट अटका वो भी मैं आपको खोल के बताता हूँ। इस तरह से आपको जो है सारे बोल्ट भी जो है खोल लेने हैं। उसके बाद आप जो है इसको ऊपर वाला टॉप कवर जो था उसको हटा लें। इस तरह से जो अंदर के सारे जो पार्ट से आपको नज़र आने लग जाएंगे। स्टेप बाय स्टेप आपको मैं सब चीज़ें इसके अंदर बताता हूँ। ये देखिए दोस्तों, वो टॉप कवर हटाने के बाद जो इंटरनल जो बीच वाला मिड वाला जो कीड़ा होता है वो मैं बताता हूँ। इसके अंदर देखिए दोस्तों, बीच वाला कीड़ा तो हमें जो है इसके अंदर लमसम सही लग रहा है, वो कटा हुआ नहीं है। मिड वाला जो कीड़ा है वो कटा हुआ नहीं है। और इसकी पीछे की साइड में देखें तो इसके पीछे वाले कीड़े भी सही है। ठीक है दोस्तों, इस तरह से ये वाला कीड़ा भी, इसका जो है ऊपर वाली जो शाफ्ट है इसका कीड़ा भी, इसका लमसम हमें जो है सही नज़र आ रहा, कटा हुआ नहीं है। ठीक है दोस्तों, आपको दोस्तों नज़र आ रहा होगा सब कटा हुआ नहीं है। आइए दोस्तों, हम नीचे वाले कीड़े की बात करें, वो हमें जो है आधा कटा हुआ नज़र आ रहा है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं हाथ लगा रहा हूँ, आप देखिए यहाँ पर आधा इसका जो है कटा हुआ है। जिस वजह से जो हमारी जो मशीन है जो वन साइड चलने पर जो है रुक रही थी, या घर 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 आवाज़ जो इसके अंदर आ रही थी। तो आइए दोस्तों, अब जो हम इसकी जो है पीछे वाला बोल्ट खोल के, ये जो बोल्ट लगा हुआ है ये बोल्ट खोल के जो है हम बाहर निकालते हैं। देखो दोस्तों, मैंने बोल्ट खोल लिया है। अब इसकी पुली बाहर निकालने के बाद हमें इसकी जो है शाफ्ट जो है बाहर निकालनी है। ठीक है दोस्तों, अब हमें इसकी जो है शाफ्ट बाहर निकालनी है, जिससे हम जो है इसका अंदर वाला कीड़ा बाहर निकाल के रिप्लेस करेंगे, या हो सके तो यही पुराना लगा कर भी सेट कर देंगे। तो देखो, इस तरह से आपको जो है शाफ्ट जो है बाहर निकाल लेनी है। आइए दोस्तों, देखिए आपको ये जो कीड़ा जो है आधा कटा हुआ नज़र आ रहा है। ये जो कीड़ा है आधा कटा हुआ है। हम चाहें तो अगर ये मार्केट में अवेलेबल नहीं हो तो हम इसका जो है उल्टा करके भी इसको भी वापस सेटअप कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, हम इसी चीज़ों को है जो वापस सेट करेंगे दोस्तों। क्यों अक्सर होता है दोस्तों, इसके जो पार्ट्स होते हैं ये हमें बाज़ार में नहीं मिलते हैं। ठीक है दोस्तों, ये इसके ऊपर वाली सील लगी हुई है, ये भी कट जाने से है जो कई बार जो है पानी लीकेज की शिकायत होती है। तो उससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो अपलोड किया है, आप लिंक उसमें जाकर देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, अब हमें जो इसका एक कीड़ा जो है बाहर निकालना है। आइए दोस्तों, अब इसको कीड़े को जो ऊपर आप पुश कर बाहर निकाल सकते हैं। अंदर वाली रॉड तो इसकी सही है, लेकिन यही कीड़ा जो है इसका कटा हुआ है। अब इस कीड़े को जब हम उल्टी साइड करके वापस लगा देंगे, तो आपको जो जो हिस्सा वो कटा हुआ नीचे रखना है, जो कटा हुआ नहीं है वो हिस्सा आपको ऊपर रखना है। ठीक है दोस्तों, बहुत बुरी तरह से ये खीरा कट चुका है। तो ये देखिए दोस्तों, अब हमने जो ये घेरा जो है वापस उल्टी साइड से इसको वापस फिटिंग कर देंगे। हमने जो कटा हुआ हिस्सा था जो हमारे ऊपर था, अब हम क्या करेंगे, इसको जो है उल्टी साइड से इसको जो है वापस फिटिंग कर देंगे, जिससे हमारा जो है गियर बॉक्स एकदम अच्छे से वर्किंग करने लग जाएगा। हम इसको जो है इस तरह से उल्टा फिटिंग कर देंगे, जिससे ये कटा हुआ हिस्सा नीचे रह जाएगा और सही वाला हिस्सा जो ऊपर आ जाएगा। अक्सर दोस्तों होता है ये, इनके पार्ट्स जो होते हैं वो अक्सर मार्केट में मिल नहीं पाते हैं। अब सिंपली आपको दोस्तों करना क्या है, ये जो कटा हुआ हिस्सा नीचे रखना है और सही वाला हिस्सा जो है आपको ऊपर की तरफ रखना है और इसको अंदर पुश कर देना है।
इस तरह से हमें जो है ये हमारा जो गियर बॉक्स है जो अच्छा फिटिंग हो जाता है, सही हो जाता है। इस तरह से आप भी आसानी से किसी भी मशीन का गियर बॉक्स रिपेयर कर सकते हैं। अगर इसका पार्ट आपको मिल जाता है मार्केट में तो आप पार्ट रिप्लेस कर दीजिए, अन्यथा आप जो है उसी को आप एक बार तो रिपेयर कर सकते हैं, जिसमें आपके जो है मशीन आराम से चल जाती है, जिसमें कोई शिकायत नहीं आती है। इसके अंदर वाले गिरे जो है एकदम सही नज़र आ रहा है, जिसमें कोई कटा हुआ दांता नज़र नहीं आ रहा है। इस तरह से हमें जो है गियर बॉक्स को वापस पूरी तरह से फिटिंग कर देना है। इस तरह से दोस्तों आपको जो है पूरा गियर बॉक्स फिटिंग करके मशीन में चला करके देख लेना है। इस तरह से हमारा गियर बॉक्स दोस्तों काम करने लगा है, घूमने लग गया है। तो आइए दोस्तों अब हम इसको मशीन में है वापस फिटिंग करते हैं, फिर आपको मैं मशीन में फिटिंग करने के बाद चला करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पहले जो है क्लॉकवाइज चलने पर मशीन जो है आवाज़ कर रही थी। अब जो है हम इसके ऊपर हाथ लगाएंगे और रोक हुए देखेंगे मशीन जो है आवाज़ करती है या नहीं करती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मशीन में कोई तरह की जो है आवाज़ अब नहीं रुक रही, आवाज़ नहीं आ रही, मशीन रुक भी नहीं पा रही, जो घर घर आवाज़ आई थी वो ख़त्म हो चुकी है। इस तरह से आप भी है किसी भी मशीन का जो है गियर बॉक्स रिपेयरिंग कर सकते हैं। आई होप दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको समझ में आई होगी और पसंद भी आई होगी। इस तरह से आप वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।